ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। ऐसी प्रमोद से तक हाल चाल पूछे, बड़ा दुखी में बेचारा है, बहुत दिन से पता लगला था। की हाल है प्रमोद? देखो जी 5-6 दिन से बड़ा मुँह हाथ लटका के बैठे थे, की बात है? कोई दिक्कत है ज़्यादा की सीरियस है? दिक्कत है तो मैंने बस कौन चीज़ के दिक्कत है? हंसी रहा एगो अच्छा, बड़ा ले बकरी पट्टू के परेशान करे भरलो के? ओहो, अच्छा। अब देखो ना एक बोलवा के और छोड़वा से आर छोड़वा दिलिए। हाँ, अब मेहरारू कही कि बोलो तू बिछाना बड़ा परेशान कर लो, दो बार छोड़वा दे।